तेज आवाज नहीं खुली। मेरा नाम लक्ष्मी है और मैं जयपुर से हूँ और मैं GMBD के प्रोडक्ट 6 महीने से यूज कर रही हूँ। इसको सीधा कर लीजिए, आपका उल्टा दिख रहा है। हाँ। 6 महीने से यूज कर रही हूँ और इसमें काम करना मैंने मात्र 1 महीने से शुरू किया है। और इसके ऊपर मैं एक बात बताना चाहती हूँ, इसका असर 1 हफ्ते के अंदर, मतलब मेरे बेटे को, बड़े वाले को खांसी के 2 महीने से बहुत ज़्यादा। उसको मैंने बोला कि बेटा दवाई ला दो अपने स्टोर से। कहता है नहीं लानी, मैं तुम्हारी स्टोर की दवाई नहीं खानी। मेरा असर तो वहाँ से होता है। कहाँ से? क्या कहते हैं, ये बदरपुर डिस्पेंसरी से। बदरपुर डिस्पेंसरी से मैं खांसी का सिरप लाऊंगा, वहीं से फर्क पड़ेगा, तुम्हारे स्टोर से नहीं पड़ेगा। एक दिन वो हार के बोला, मैंने कहा मैं जा रही हूँ स्टोर पे। कह रहा जा रही हो तो मेरे वो लिया। मैं क्या, खुल के नहीं बोला। मैंने क्या लाना है? कहता सिरप लिया ना। मैं लेके आ गई। उसने रात को 2 जगह ढक्कन पिया, सुबह ना आराम लगा उसको। मैंने पूछा रात भर खांसी नहीं हुई, कैसा था? ठीक था। मैं खुल के कम से कम तारीफ तो कर ले। पड़ोसी का लड़का बोला अरे तारीफ तो खुद सही है तेरी खांसी, तो बहुत आराम है। इसे एक की खुराक से आराम मिला उसको और 1 हफ्ते में ठीक हो गया। हाँ ठीक हो गया। GMBD के और कौन से प्रोडक्ट से आपको फायदा हो रहा है? ज़्यादा राइस ब्रान ऑयल और पंचतुलसी बहुत फायदा हो रहा है। राम हमारे लिए, मेरी पूरी संजीवनी बूटी। धन्यवाद।